नमस्कार दर्शक बंधु अधिक रोजगार करने आम मैंने कृषि कार्य सहित अन्य गृहपालित पशुपक्षी रखी था से कुकुड़ा चाष हूँ अन्यतम। कुकुड़ा चाष कुकुड़ा चाहिदा को लक्ष्य रखी मार्केट रे चिकेन आवश्यकता को लक्ष्य रखी राज्य सरकार कुकुड़ा चाषी मान दुईटी योजना रखी। मुझे शीतांशेखर साहू माई अपडेट नूतन भिडियो को आपण स्वागत। तेज आज भिडियो माध्यम जाना कुकुड़ा चाष पोल्ट्री फार्म पर राज्य सरकार तरफ केउ योजना मान सब रही जड़े चाषी किपरि योजनाटी आवेदन करें केते टंका सब्सिडी पाइब यार संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन आम ये भिडियो रखीचु। तेबे ये भिडियोटी को स्किप न करके मूल शेष पर्यंत देखूँ। आम चैनल को जब नुआ कर सब्सक्राइब कर दिंतु कारण आम यहीपरि नुआ नुआ भिडियो अपडेट। कुकुड़ा चाष कर आत्मनिर्भर होगापाई सरकार तरफ दुईटी स्कीम रखा जायछि। गोटे हूँ मिनी ब्रॉयलर पोल्ट्री फार्म से जड़े चाषी 500 कुकुड़ा रखापी सरकार सहायता प्रदान करिथांती। आ गोटे हूँ लेयर पोल्ट्री फार्म जो जड़े चाषी 1000 कुकुड़ा रखी अंडा प्रोडक्शन करने सरकार सहायता प्रदान कर। छोट ब्रॉयलर पोल्ट्री फार्म एथिरे आमको 180,000 टंका खर्च करिया पड़ी थाए। एथिरे आमको सरकार 40% सब्सिडी 72,000 टंका सहायता प्रदान करिथांती। तेबे एही मिनी पोल्ट्री फार्म टी आपे किपरि करिबा 180,000 टंका किपरि खर्च करवा से विषय डिटेल इनफॉरमेशन आसतु मु बुझे दूसरी। तो प्रथम आम जो घरटी करवा से घरटी आमर 500 स्क्वायर फुट गोटे दरकार। 500 स्क्वायर फुट माने 25 फुट लंब एवं 20 फुट प्रस्थ हेले भी आमर हो। सरकार जो तरफ सरकार जो प्रोविजन अच्छी आमर पर स्क्वायर फुट पर 200 टंका आम खर्च करा क्योंकि 500 स्क्वायर फुट आमर 1,00,000 टंका आमको खर्च करा पड़ो और सरकार आमको 40% माने 40,000 टंका रिहाती देवे। नेक्स्ट आसी दाना आमर 500 कुकुड़ा जो आम कुकुड़ाटी री 40 ରୁ 45 दिन आम गोटे एवरेज 3 केजी 500 केजी दाना खाइब बोली आम हिसाब करें। तेणुक सरकार प्राइस हिसाब से दाना किलो 30 टंका तेणुक 500 गुणन 3 केजी 500 गुणन 30 टंका हिसाब है आमको 52,500 टंका आमको खर्च करा पड़ो और सरकार से आमको 21,000 टंका सब्सिडी देवे। नेक्स्ट आमर इक्विपमेंट कहले आमर जो फीडर हो डिंकर हो यही सब जिनस आमको 4,000 टंका रखा जाइए सरकार तादर 40% 1,600 टंका आमको सब्सिडी देवे। नेक्स्ट आमर वैक्सीन मेडिसिन किंबा आमर जो तले जो पकेबा तसु हो किंबा विभिन्न प्रकार गुंड हो ये सब आमर 4,500 टंका रखा जाइए तार 40% 1,800 टंका आमको मिल। तो मुख्यतः आमको ये 500 स्क्वायर फुट घर करने आमर 1,00,000 टंका खर्च कर कुकुड़ा छुआ पकाइवाई आम 19,000 टंका खर्च करवा दाना आम 52,500 टंका खर्च करवा विभिन्न प्रकार इक्विपमेंट किनापी 4,000 टंका खर्च करवा मेडिसिन वैक्सीन तसु ये सब 4,500 टंका मोट 1,80,000 टंका खर्च करवा। सेमती सरकार आमको जो सब्सिडी देवे आमर घर पर 40,000 टंका सब्सिडी दौरान कुकुड़ा छुआ 7,600 सब्सिडी दौरान दाना किनापी आमको 21,000 टंका सब्सिडी दौरान विभिन्न प्रकार जो इक्विपमेंट लगे 1,600 टंका सब्सिडी दौरान मेडिसिन वैक्सीन जो तसु ये सब आमर 1,800 टंका सब्सिडी मिलती। टोटाल आमर 72,000 टंका सब्सिडी मिल। तो सब बड़ कथा हूँ जो 500 पोल्ट्री फार्म किपरि आम आवेदन करवा यह आवेदन बहुत सहजरे करें। आमर ऑनलाइन सुविधा आपण मैंने निज मोबाइल रे भी करेंगे कि निकटस्थ जो सीएससी सेंटर अच्छी से आवेदन करेंगे। यह आवेदन करने आमर गोटे वेब पोर्टाल रखा जाए सरकार तरफ गो सुगम ओडिशा वेब पोर्टाल रखा जाए से पोर्टाल को जाइए आप आवेदन करेंगे। प्रथम कथा हूँ आवेदन करने पूर्व आम आधार मोबाइल नंबर लिंक होता दरकार और बैंक पासबुक आउ गोटे लैंड डॉक्यूमेंट पट्टा हेले आम लैंड डॉक्यूमेंट दरकार पट्टा हेले चलो कि जब आम निज ना पट्टा नथिबो ताले कोनोसी लैंड को आम लीज एकार आनिकी आवेदन करिपरिबा। आम जदि आम पाखे जो ऑनलाइन सुविधा नहीं आम पाखे किसी इंटरनेट सुविधा नहीं आम आवेदन करें ताहले आमर लोकल एरिया जो भित्ति अच्छा कि VS मान जो अच्छा कि आमर ब्लॉक लेवल रे विभीओ ऑफिस अच्छी से विभीओ ऑफिस आमर तार गोटे निर्दिष्ट फॉर्मेट अच्छी से फॉर्मेट को फिलअप करके आम आमर जो समस्त डॉक्यूमेंट आधार कार्ड आउ बैंक पासबुक लैंड फोटो ये सब डॉक्यूमेंट नहीं पाखे डिपोजिट करें से ऑनलाइन रे आम आवेदन करें। द्वितीय स्कीम टी आमर लेयर पोल्ट्री फार्म एथिरे जड़े चाषी 1,000 लेयर रखी थाए एवं से अंडा प्रोडक्शन करके मार्केट रे बिक्री करने प्रोविजन अच्छी। एथिपाई आमर गवर्नमेंट प्रोजेक्ट कस्ट अच्छी 7,59,100 टंका एवं एथिरे आमको 40% सब्सिडी मिलता है। आर दुईटी कैटेगरी करा जायछि गोटे हूँ आमर फिक्स्ड एसेट जो आमर घर केज तैयारी करवा इलेक्ट्रिफिकेशन वाटरफिकेशन यही सब कम आम
3,69,600 टंका खर्च करवा। प्रथम ये जो लेयर फार्म करने प्रथम जो लेयर पोल्ट्री फार्म करने आमको गोटे 1000 स्क्वायर फुट्र गोटे घर करा पड़ो एवं 1000 स्क्वायर फुट माने 55 फुट लंब एवं 18 फुट प्रस्थ हेले भी होपे आमको सही से जो पूर्व हिसाब से पर स्क्वायर फुट 200 टंका हिसाब से आमको खर्च करा पड़ो। आपई आमर सरकार रखिंट 1,98,000 टंका प्रोविजन रखिंट। द्वितीयटी हूँ आमको जो केज तैयारी करा पड़ो। केज आमको 1000 कुकुड़ा रखापी आमको केज तैयारी करा पड़ो। से 1,53,000 टंका 1,53,600 टंका सरकार रखिंट। तृतीय आसूँ आमर इलेक्ट्रिफिकेशन बा ड्रिंकिंग सिस्टम रे आमको 18,000 टंका रखा पड़ो। यहीपरी भाव में आमको 3,69,600 टंका आमको यही प्रोजेक्ट रे खर्च करा पड़ो। नेक्स्ट आसूँ आमर जो रनिंग आइटम कुकुड़ा किनापी जो रखा जाए 2,20,000 टंका आमर साधारणतः गोटे जो कुकुड़ा किणवा से 14 वीक रही आवश्यक एवं ताप सरकार कस्ट रही 220 टंका माने 1000 गुणन 220 2,20,000 टंका। तापर आमर जो दाना खर्च दुईटी कैटेगरी आमको 1,51,600 टंका रखा जाइए एवं से तार मेडिसिन वैक्सीन आपाई पर कुकुड़ा 10 टंका हिसाब से आम खर्च कर 10,000 टंका रखा जाइए। देन आमर जो इलेक्ट्रिसिटी लेबर ये सब खर्च पर आमको 7,900 टंका रखा जाइए। यही सब मिसिक आमर जो रनिंग आइटम 3,89,500 टंका रखा जाइए। मोट 7,69,100 टंका यही स्कीम आमको खर्च करा पड़ता है। तेबे यही प्रोजेक्टर 40% आमको 3,03,640 टंका आमको डीबीटीएल माध्यम आसी थाए। ये जो सब्सिडी आमर 3,03,640 टंका एकाथरे आसबनी आमर 50-50 होगी आसब। प्रथम यह ऑनलाइन आवेदन कर सारापर आमर जो ब्लॉक लेवल इन्स्पेक्शन टीम अच्छा ब्लॉक लेवल इन्स्पेक्शन टीम एवं विभिओ यह डॉक्यूमेंट सब जांच कर आसी आमर जियो टैग फोटो उठे था। जियो टैग फोटो उठे से ऑनलाइन अपलोड कर आमर जो चीफ डिस्ट्रिक्ट वेटनरी ऑफिसर अच्छा रिपोर्ट कर डिस्ट्रिक्ट लेवल सिलेक्शन कमिटी अच्छी। डिस्ट्रिक्ट लेवल सिलेक्शन कमिटी द्वारा आपंकर जो प्रोजेक्ट अप्रूव हो गला आपन को ऑनलाइन वर्क ऑर्डर मिल जाए एवं ये वर्क ऑर्डर मिल जाइला आपण काम करेंगे। जितेबाला आपंकर जो घर काम कम्प्लीट हो केज फेज काम सरी से आपंकर इन्स्पेक्शन करी जो फास्ट फोटो उठेकी आपंकर सब्सिडीर टोटाल 50% आपन को डीबीटीएल माध्यम आसी थाए। नेक्स्ट जिते आप संपूर्ण कुकुड़ा रखी सारापर नेक्स्ट फाइनाल फोटो उठिकी नेक्स्ट जो 50% आपण खाता को आसी थाए।